क्लास 6 ABC का थर्ड पार्ट जो चैप्टर 6 है उसका। अब इस वीडियो में आप ध्यान से देखें, उंगली रखकर पढ़ने की कोशिश करें, समझने की कोशिश करें। स्पीड धीमी रखी गई है। द मंकी वाज स्कार्ड एंड डिस्ट्रेस्ड। अब बंदर मुश्किल में पड़ गया और डर गया और मुश्किल में पड़ गया। बट ही वॉज सेंसिबल एंड क्लेवर लाइक ऑल मंकीज। लेकिन वह अन्य बंदरों की तरह और बंदरों की तरह, सभी बंदरों की तरह चतुर और समझदार था। ही केप्ट ए कूल हेड। उसने अपने दिमाग को शांत रखा। कामली ही सेड। शांतिपूर्वक उसने कहा, आइड डू एनीथिंग फॉर यू। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ कर सकता हूँ। एंड योर फैमिली, और आपके परिवार के लिए। यू आर माई ओनली फ्रेंड। तुम मेरे अकेले इकलौते मित्र हो। आफ्टर ऑल, आखिरकार, व्हाट इज़ अ मंकीज़ हार्ट कंपेयर्ड विद द लाइफ ऑफ ए क्रोकोडाइल्स वाइफ। अरे भाई, पत्नी, जो मगरमच्छ की पत्नी से कोई मंकी के हार्ट की तुलना थोड़ी की जा सकती है। बट हाउ फुलिश कुड यू बी। लेकिन तुम इतने मूर्ख कैसे हो सकते हो। वाई डिडेंट यू टेल मी बिफोर। आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। आईड हैव ब्रॉट माई हार्ट अलॉन्ग। मैं अपना जो मेरा हार्ट है, मेरा दिल है, अपने साथ, अलॉन्ग मीन्स अपने साथ हमेशा नहीं लाता हूँ। बट वेयर इज़ योर हार्ट। लेकिन तुम्हारा दिल है कहाँ। लेकिन आपका दिल कहाँ है। आस्क्ड द क्रोकोडाइल इनोसेंटली। अनजान बनते हुए मगरमच्छ ने पूछा। आई थॉट यू कैरीड इट ऑल द टाइम। मैं सोचता था तुम हर समय अपने पास रखते हो। मैं सोचता था कि पूरे समय इसको, माने दिल को, आप अपने साथ लेके चलते होगे। ऑफ कोर्स, निसंदेह, नॉट, नहीं, इट्स देयर ऑन द ट्री। यह पेड़ पर है, माने दिल हमारा जो है वो पेड़ पर है। लेट्स स्विम बैक। अब हमें वापस तैरना चाहिए। एट वंस, तुरंत, अभी। एंड गेट इट, और इसको ले लेना चाहिए, प्राप्त कर लेना चाहिए। योर वाइफ मस्ट बी वेटिंग। तुम्हारी पत्नी इंतज़ार कर रही होगी। रिप्लाइड द मंकी गेनिंग कॉन्फिडेंस। अपना उसका आत्मविश्वास जीतते हुए बंदर ने उत्तर दिया, ओ डियर, अरे प्रिय, व्हाट अ मिस्टेक, क्या गलती कर दी। हिस्ड द क्रोकोडाइल। मगरमच्छ फुफकारते हुए बोला। दे लाफ्ड, वे सब हंसे। लाउडली, जोर से। एज द क्रोकोडाइल टुक ए फुल टर्न टू रीच द ट्री। जैसे ही मगरमच्छ ने पेड़ की तरफ पहुंचने के लिए फुल टर्न किया, पूरा मुड़ गया, वैसे ही वो हंसने लगे। अब नए पेज से। ऑन द रिवर बैंक। नदी के किनारे। द मंकी जंप्ड ऑन टू द ट्री। बंदर पेड़ पर चढ़ गया। एंड हीव्ड अ डीप साई ऑफ रिलीफ। और चैन की सांस ली। ही प्लग्ड अ फ्रूट और टू। उसने एक या दो फल तोड़े। फ्रॉम द नियरेस्ट ब्रांच, पड़ोस की या पास की शाखा से। एंड थ्रोइंग दैम डाउन सैड, और उनको नीचे फेंकते हुए का बोला, लेट योर वाइफ हैव सम फ्रूट रेदर देन माई हार्ट। तुम्हारी पत्नी को मेरे दिल की अपेक्षा अब ये कुछ फल खाने चाहिए। फ्रेश फ्रूट्स आर गुड फॉर माइंड एंड बॉडी। ताज़े फल दिमाग और शरीर के लिए अच्छे होते हैं। गुड बाय, अलविदा फ्रेंड। हे मित्र, अलविदा। इफ़ यू डोंट माइंड, तुम्हें बुरा न लगे। वी वॉन्ट मीट अगेन। अब हम कभी दोबारा नहीं मिलेंगे, फिर नहीं मिलेंगे। द क्रोकोडाइल सैडर एंड वाइजर। मगरमच्छ अब उदास हो गया। सैडर मीन्स उदास, वाइजर मीन्स समझदार हो गया। एंड सैड ए फ्यू टीयर्स। समझदारी के साथ उसने कुछ आंसू बहाए। विच वर जेन्युइन, सच्चे आंसू थे, क्योंकि उसने गलती की थी, इसलिए उसके सच्चे आंसू निकल रहे थे, सही में आंसू निकल रहे थे। एंड टर्न्ड बैक टू गो होम।
और घर जाने के लिए वापस लौट गया। ही वॉज इन ए हरी टू टेल हिज वाइफ ए थिंग और टू। वो इस जल्दी में था कि एक दो बातें जो हैं वो अपनी पत्नी को बताए। विजेताम भारत माता, ये पाठ समाप्त हुआ। अब आपको इस पाठ को ध्यान से पढ़ना है और ये कहानी याद करके अपने माता पिता को सुनानी है, प्रश्नोत्तर याद करने हैं, जिससे कि आसानी से आपको ये पाठ याद हो सके। विजेताम भारत माता।